से लगाई जा रही है अपनी गरीब रथ एक्सप्रेस। बगल में आ चुकी है दोस्तों हावड़ा राजधानी। दोस्तों हम लोगों को अभी बिहार पे मेन लाइन पर होगा, राजधानी को लूप लाइन से निकाल रहा है हावड़ा राजधानी। चलिए चलते हैं, हमारी ट्रेन पहुँच चुका डिपार्चर। तो सामने लगी हुई है पहले कानपुर शताब्दी और ये आ चुकी है दुरंतो एक्सप्रेस। सिलेंडर गिरा हुआ है, बिल्कुल मेंटेनेंस नहीं है इसकी। हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। स्वागत है आपका एक और नई जर्नी में। आज की जो ट्रेन जर्नी होने वाली है ट्रेन नंबर 22409 गया आनंद विहार गरीब रथ एक्सप्रेस में, जो कि हफ्ते में एक ही दिन चलती है, ओनली संडे को। तो इस ट्रेन की टाइमिंग एंड शेड्यूल की बात की जाए तो गया से निकलती है शाम को 7:35 पे और नेक्स्ट डे आपको सुबह पहुँचा देती है 8:50 पे आनंद विहार, जो कि दिल्ली है। दोस्तों हमारी ट्रेन टोटल डिस्टेंस कवर करती है 980 किलोमीटर विद एवरेज स्पीड 74 किलोमीटर पर आवर और टोटल समय लेती है ये 10 घंटे 10 मिनट। दोस्तों इस ट्रेन के बारे में आपको एक और जानकारी दे देता हूँ। आज है 24 नवंबर और ये ट्रेन 5 जनवरी तक मुगलसराय से आनंद विहार के बीच में ही चलेगी। दोस्तों हमारी ट्रेन के 3 ही होल्ट होने वाले हैं, पहला प्रयागराज, दूसरा कानपुर और तीसरा गाजियाबाद। दोस्तों चलिए चलते हैं प्लेटफॉर्म की तरफ। तो हमारी गरीब जंपिंग हो रही है 11:10 पे लगाई जा रही है। 11:40 का इसका निकलने का टाइम था। काफ़ी डिले लगी है हमारी, तो हमारा कोच है G15। देखते हैं कहाँ लगता है, करते हैं ट्रेन में बहुत। दोस्तों ऐसा दिखता है कुछ इंटीरियर 3rd AC इकोनॉमी का। इधर भी ऊपर मिलेगी साइड अपर, साइड लोअर। कंजस्टेड देख सकते हैं बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं बहुत कमी गैप है। ये लोअर सीट, इधर वो ऊपर, ये आपको गैलरी मिल जाएगी। तो चलिए आपको दिखाते हैं हमारी ट्रेन का लोकोमोटिव अटैच हो रहा है। देख सकते हैं लगा हुआ है बैक 7। तो देख सकते हैं हमारा लोकोमोटिव। दोस्तों देख सकते हैं अभी हो चुका है टाइम 11:50 होने वाले हैं और हमारी ट्रेन लगभग पंडित दीनदयाल 1 घंटा डिले हो चुकी है, क्योंकि ये लगाई ही लेट गई है प्लेटफॉर्म पे। चलिए चलते कोच में, जब डिपार्चर होता है तब आपको दिखाते हैं। चलिए दोस्तों चलते हैं अपने कोच में। अपना कोच है G15, ये लगा हुआ है सामने। चलिए चलते हैं अंदर, देख सकते हैं ऐसा कुछ दिखता है अंदर से। चलिए देखते हैं इसका गेट और चलते हैं अंदर। काफी कंजस्टेड है। और ये हमारी साइड ऊपर वाली सीट होने वाली है। चलिए कल लगाते हैं बेडिंग। इधर आओ, मेरे पास आओ। आनंद विहार का चक्कर पे इधर चाह तक गरीब बगल में आ चुकी है दोस्तों हावड़ा राजधानी। चलिए देखते हैं पहले किसको डिपार्चर मिलता है, हमको या फिर राजधानी गैंग को। तो टाइम दे सकते हैं 12:32 हो रहे हैं और 10:40 का डिपार्चर था हमारी ट्रेन का और डिपार्चर दिया गया है।
train number 1214 मुगलसराय फिर मिलेंगे। Lokmanya Tilak Terminus सामने कोई ट्रेन भी आ रही है। has arrived on platform number 1. तो डिब्रूगढ़ राजधानी सामने से क्रॉसिंग हो रही है। राजधानी एक्सप्रेस सियालदह राजधानी। तो महानगरी एक्सप्रेस आ चुके हैं सामने। और हम लोग अभी चुनार पे ही खड़े हैं, मेन लाइन पर ही खड़े हैं, पता नहीं कब से कैसे खड़े हैं। दोस्तों हम लोगों को अभी चुनार पे मेन लाइन पर होकर राजधानी को लूप लाइन से निकाल रहा है। हावड़ा राजधानी है मेन लाइन पे।
चुके हैं संगम नगरी प्रयागराज जंक्शन पे। और यहाँ हमारी ट्रेन हमने निर्धारित समय से 2 घंटा 15 मिनट की देरी से आई है। प्रयागराज स्टेशन कोड की बात की जाए तो स्टेशन कोड है PRYJ। दोस्तों प्रयागराज पहुँचने का टाइमिंग था 12:45 और यहाँ हम 3:05 पे आए हैं। लगभग वही 2 घंटा 15 मिनट की देरी से आए हैं। प्रयागराज जंक्शन पॉइंट की बात की जाए तो इसलिए है क्योंकि यहाँ से मुंबई, हावड़ा, बनारस और ज्ञानपुर की लाइनें आपको मिल जाएंगी। चलिए चलते हैं, हमारी ट्रेन पहुँच चुका डिपार्चर। तो 5 मिनट का होल्ड के बाद हम लोग निकल चुके हैं प्रयागराज जंक्शन से। बाय बाय प्रयागराज। दोस्तों आ चुके हैं कानपुर सेंट्रल। यहाँ हमारी ट्रेन लगभग 2.5 घंटे की डिले से आई है। यहाँ पे आने का टाइम था 3:05 और यहाँ पे आई है हमारी ट्रेन 5:32 पर। स्टेशन कोड की बात की जाए, स्टेशन कोड है CNB। तो कानपुर सेंट्रल की बात की जाए तो ये प्राइवेट डिवीजन में आता है। यहाँ पे टोटल प्लेटफॉर्म है 10। तो कानपुर से आप हरदोई, लखनऊ, बालामाऊ की ट्रेनें भी ले सकते हैं। चलिए चलते हैं, हमारी ट्रेन का टाइम भी हो चुका है। तो सामने लगी हुई है पहले कानपुर शताब्दी और ये आ चुकी है दुरंतो एक्सप्रेस, सियालदह बीकानेर वाली है। देखते हैं हमारी ट्रेन भी लगी हुई है, कौन जाता है आगे। तो 5 मिनट का होल्ड प्लान के बाद वो हम लोग निकल चुके हैं कानपुर सेंट्रल से। और दुरंतो से पहले हमको सिग्नल मिल चुका है। हालांकि हम 2.5 घंटा डिले से चल रहे हैं, लेकिन चलिए देखते हैं आगे दुरंतो हमको ओवरटेक करती है, कौन सा हमको ओवरटेक करता है। मुझे लगता है किसी ने चैन पुलिंग कर दी है। यार बाय बाय कानपुर सेंटर। देख सकते हैं सामने भी दुरंतो है।
देते हैं। देख सकते हैं गाइस, सामने आपको मिल जाएगा पहले मिरर, जो कि नीट एंड क्लीन बिल्कुल नहीं लग रहा मुझे। ये पानी से गिरे हुए हैं और वेशिंग भी नीट एंड क्लीन नहीं है, ना ही यहाँ पे लिक्विड सोप है। चलिए चलते हैं वॉशरूम के अंदर। देखिए कि सिलेंडर गिरा हुआ है, बिल्कुल मेंटेनेंस नहीं है इसकी। चलिए चलते हैं वॉशरूम में। सो आ चुके हैं गरीब रथ के वॉशरूम में, इकोनॉमिक कोच के। सामने आपको देख सकते हैं मिरर है, ये तो ठीक ठाक क्लीन है। अभी ऊपर लैंप है, नीचे टैप, और ये पानी भी आ रहा है। दोस्तों यहाँ पे आपको लिक्विड सोप नहीं मिलेगा बस, बाकी नीचे से पानी वानी गिरा हुआ है, इतनी कोई खास मेंटेनेंस नहीं है। और ये भी तकरीबन साफ ही है, काफ़ी ठीक है, मतलब गरीब रथ के हिसाब से ठीक ट्रीट किया जा रहा है। और इतनी कोई खास साफ सफाई आपको नहीं मिल सकती क्योंकि फेयर भी कम है। चलिए चलते हैं, बाकी आप यूज़ कर सकते हैं वॉशरूम, इतनी साफ सफाई है बस।
तो हम लोग थर्ड लाइन में लग रहे हैं। देखते हैं आगे क्या होता है। पीछे सियालदा दुरंतो है हमारे और कानपुर शताब्दी। नॉर्थ ईस्ट लगा है, लूप लाइन भी लगी हुई है। जड़ी भी है ना तो क्या देखो तो ये आज का है नंदन पाना। आगे तो आ रही है कोई ट्रेन। आई थिंक सियालदा दुरंतो लग रही है, हमको ओवरटेक करेगी। थर्ड लाइन में हम 106 मार रहे हैं। तो अपनी ट्रेन पता नहीं क्यों रुक चुकी है, तो हम तुमको ओवरटेक करके चले गए, जबकि हमारा सिग्नल ग्रीन है। चेन खींचे लगा फालतू लोग यार चेन
दोस्तों निकल चुके हैं गाजियाबाद जंक्शन से। इसकी स्टेशन रोड की बात की जाए तो सेट पॉइंट GZB, और यहाँ हमारी ट्रेन का 2 मिनट का होल्ड था। तो यहाँ हमारी ट्रेन अपने निर्धारित समय से 2.5 घंटा के डिले से आई थी और 2 मिनट का होल्ड लेने के बाद निकल चुकी है गाजियाबाद से। गाजियाबाद से दोस्तों आप मेरठ और मुरादाबाद, दिल्ली, हावड़ा मेन लाइन से ट्रेनें ले सकते हैं। चलिए देखिए डिपार्चर ट्रेन का। गाजियाबाद मगध एक्सप्रेस। तो सामने भी लगी हुई है गरीब रथ एक्सप्रेस। लेजेंडर विक्रमशिला उस है बैक पे इधर अब देख लो चेक करो। तो फाइनली गाइस आ चुके हैं अपने फाइनल डेस्टिनेशन जो कि आनंद विहार टर्मिनल। और यहाँ हमारी ट्रेन का पहुँचने का टाइम था 8:50 पे और यहाँ हमारी ट्रेन पहुँची है 11:50 पे। लगभग 2 घंटा 50 मिनट की देरी से आई है। बाकी जर्नी एक्सपीरियंस की बात की जाए तो गरीब रथ के अकॉर्डिंग तो ठीक ही था, और सफाई भी एक बार भी नहीं हुई है। वॉशरूम की कंडीशन आपको मैं बता ही दी है। बाकी ऑलराउंडर ठीक थी, ज़्यादा दिक्कत हुई है। अभी DDO से हमारी ट्रेन लेट चली थी, इसी चलते हम यहाँ पे भी लेट पहुँचे हैं। बाकी पंक्चुअलिटी के मामले में ट्रेन ठीक है। 2 घंटे मुगलसराय से डिले चली थी और यहाँ पे भी 2 घंटे 50 मिनट डिले पहुँच गई है। जर्नी कैसी लगी आपको? लाइक कमेंट शेयर करके जरूर बताइएगा। हाँ, सियाल दुरंतो का ओवरटेक देखना मत भूलिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में, जब तक के लिए बाय।